खोर्धा पुलिस को बड़ सफलता विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ कर 60 केजी गंजेई सहित 100 बोतल कफ सिरप जबत 8 जन अभियुक्त को गिरफ्त कर सूचना काईपदर कॉलेज निकट में चढ़ाऊ कर 100 बोतल कफ सिरप जबत करने सहित जड़े अभियुक्त को गिरफ्त कर 57 नंबर जातीय राजपथ में पाट्रोलिंग समय गोटे कार और बाइक विपुल परिमाण में गंजेई जबत करने सहित 7 जन को गिरफ्त कर सांबादिक सम्मेलन में सूचना देते खोर्धा एसपी। बोलगढ़ थाना अंतर्गत रे 7 लोक इंक्लूडिंग पायलट गाड़ी आउ कैरियर गाड़ी को हमें धरी से भीतर रे 60 केजी प्लस गांजा थिला। सिमिलरली सदर थाना अंतर्गत रे कोरेक्स धरछंती 100 बॉटल्स कोरेक्स धरछंती। 2 लोक से अरेस्ट करछंती गाड़ी धरछंती तांकर आउ जे बोलगढ़ थाना अंतर्गत रे थिला से गोटे बाइक रे पेट्रोलिंग होउथिला। एमाने पेट्रोलिंग करी करी के जिवे आ गाड़ी जते बेडे क्लियरेंस पाउछंती से समय रेड कर पछपटो कैरियर गाड़ी को डाकुछंती। तो बहुत परिश्रम करी के एंश्योर करी के हमें तांकरू अरेस्ट करछंती। न केवल जिनसा धरी छंती से कैरियर को भी धरछंती। एमाने इंटर डिस्ट्रिक्ट ऑपरेट करथिले आउ तांकर बैकवर्ड आउ फॉरवर्ड लिंकेजेस रबी एबे ऑलरेडी तांकर किछि किछि हम सुराग पाइछंती।